Brought to you by Parle 2020 Cookies. Parle 2020 Cookies, खाओ शॉर्ट में निपटाओ। कहानी की शुरुआत होती है रिम्मी और ट्रॉय की छोटी सी लव स्टोरी से। ट्रॉय जब देखो रिम्मी को इम्प्रेस करने के लिए गोली देता रहता है। दूसरों की चीजें छीन कर वो अपना टॉक टाइम बढ़ाता रहता है। फूल, दारू, केला, गिटार या फिर कभी कभी बंदूक भी, जो हाथ लगा लगे हाथ देते गया। लेकिन फिर एक दिन ट्रॉय हेरा फेरी करते पकड़ा जाता है। रिम्मी उसे झगड़ती है और उसकी लाइफ से आउट हो जाती है, पर उसे याद करते हुए रोती रहती है। तब कहानी में एंट्री होती है रिम्मी के दो दोस्तों की, टट्टू और बंदरू, और वो उसे सबक सिखाने के लिए एक तोड़ू प्लान बनाते हैं। प्लान के मुताबिक टट्टू ट्रॉय से ट्रेनिंग लेने के लिए उसके पास पहुंचता है। वो रॉय को इम्प्रेस करने के लिए कई सारे डांस मूव्स और कुछ ट्रिक्स भी दिखाता है। ट्रॉय टट्टू से परेशान होकर टट्टू को अपना भी एक ट्रिक दिखाकर बता देता है कि वो ही है ओरिजिनल ब्लफ मास्टर। लेकिन बेचारा ट्रॉय ये जानता नहीं था कि टट्टू उसे इम्प्रेस करने नहीं बल्कि प्लान के मुताबिक बीमार करने के लिए आया था विद हिज कॉफ टेक्निक। रॉय की हालत सॉलिड बिगड़ जाती है। उसे इतना कॉफ हो जाता है कि उसे कॉफ परेड के हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ता है। डॉक्टर एक्सरे देखकर बता देता है कि उसे कॉफोडर्मिया हो गया है और वो जल्दी मरने वाला है। ये जानते ही ट्रॉय टूट जाता है और वो टट्टू को ट्रेनिंग देने की ठान लेता है। अब तक प्लान के मुताबिक सब कुछ सही जा रहा था। ट्रॉय टट्टू को अपने ट्रेनिंग एरिया ले जाता है और सबसे पहली ट्रेनिंग शुरू होती है सी सॉ पर। टट्टू की गंदी सी सॉ स्किल्स को देखकर ट्रॉय पक जाता है और गुस्से में आकर बंदूक निकाल लेता है। लेकिन बंदूक से गोली चलाने के अलावा क्या क्या कर सकते हैं वो सब सिखा देता है। अब आता है फाइनल प्लान, जिसके मुताबिक टट्टू ट्रॉय को बंदरू की दुकान पर लेकर जाता है और उसे वड़ा पाव चोरी करने के लिए कहता है। लेकिन जैसे ही ट्रॉय वड़ा पाव की चोरी करने जाता है, टट्टू और बंदरू ट्रॉय के चटनी से रंगे हाथ पकड़ लेते हैं। अब आती है प्लान खोलने की बारी। रिम्मी आके ट्रॉय को बताती है कि ये सब प्लान था उसे सुधारने के लिए और उसे कॉफओडर्मिया भी नहीं हुआ है। So finally, the movie ends with this song. Cough Master! Cough Master! Brought to you by Parle 2020 Cookies. Parle 2020 Cookies, खाओ शॉर्ट में निपटाओ।